तो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। दिस इज़ एनम जैद, यू आर नाउ वाचिंग प्रो ब्लू 15। आई होप सभी अच्छे हो गए एंड वेलकम टू अनदर व्लॉग्स। तो गाइस आज फाइनली मैं 4 या 5 महीने के बाद व्लॉग बना रहा हूँ और आप मेरी गाड़ी देख सकते हो। तो एक्चुअली ऐसा हो रहा था गाइस, मेरी गाड़ी में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम चल रही थी और ऊपर से रमज़ान थे जैसे आपको पता है, और आज ईद है। मेरा थोड़ा काम था चाणक्यपुरी साइड, एम्बेसी जाना था। मैंने सोचा आज थोड़ा बहुत हाइपर राइड और रोड खाली, सोचा था रोड खाली होगी और देखो क्या हसीन हो रहा है यहाँ पे। तो मैंने सोचा आज खाली रोड है यार, व्लॉग बना लेंगे थोड़ा बहुत और अच्छा रहेगा। तो मैंने ये फ़िलहाल सोचा था। तो खाली तो रोड दिख नहीं रही, चलो हाइपर राइड कर लेंगे थोड़ी बहुत और अपना काम भी कर लेंगे। तो फाइनली गाइज़ मेरी गाड़ी ओके हो चुकी है। बहुत दिक्कत आ रही थी, एक तो शॉकर वॉकर में दिक्कत आ गई थी। पूरा चेन सेट नया डला है, आप देख सकते हो पूरा चमक रहा है, देख सकते हो पूरा, अभी ऑयलिंग भी नहीं हुई है। तो फाइनली तो आज हम राइड करेंगे फुल, कितने 4 या 5 महीने बाद। तो थोड़ी बहुत हाइपर राइड होगी और थोड़ा बहुत आपको साउंड भी सुनाएंगे। बहुत टाइम बाद मैंने मतलब भगाई नहीं है, भगाऊंगा और थोड़ा बहुत साउंड सुनूंगा, इसके पटाखे वटाखे सब कुछ। तो शुरू करते हैं। तो कम बोलूँगा गाइस मैं, क्योंकि मैं थोड़ा फोकस करूँगा, मेरा इस पर हाथ सेट नहीं है। भाई क्या पिकअप है यार। काफ़ी टाइम से मैं ऑफिस वाली गाड़ी चला रहा था, तो मेरी मतलब हाथ की आदत उसी पे ही सेट हो गई थी। तो अभी दूसरी मतलब अपनी गाड़ी को चलाने में थोड़ा सा मतलब कह सकते हैं ना, जैसे एक हाथ सेट हो जाता है, आँख बंद करके भी चला लो, फिर कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तो वही वाला सीन था। पर मैं अपनी गाड़ी को चलाए हुए 4 या 5 महीने हो गए थे और हाइपर राइड किए हुए भी, तो इस वजह से। तो फ़िलहाल जो मैं गाड़ी चला रहा था वो थी भाई स्कूटी, वो भी ड्रम ब्रेक, डिस्क भी नहीं थी। तो भाई बहुत लुब लुब होती थी चलाते वक्त, बहुत डर लगता था। तो उसका हाथ सेट हो गया था स्कूटी का, मतलब मुझे उसे 4-5 महीने रेगुलर चला रहा हूँ स्कूटी। तो वो ऑफिस की गाड़ी है तो ऑफिस का ही चलाता हूँ मैं, तो इस वजह से ये सीन था। तो अभी मुझे 5-6 मिनट लगेंगे इस पर हाथ सेट होने के लिए और उसके बाद मज़ा आ जाएगा। धीरे धीरे खाली रोड हो रहा, बस ये थोड़ा बहुत टेढ़ा मेढ़ा और ये गड्ढे पट्टे ख़त्म हो जाए फिर मज़ा आएगा। थोड़ी खींच के देखते हैं 100 तक इसे। भाई साउंड सुन रहे हो ना? ओहो भाई क्या बात है, क्या बात है। अलग ही फील आ रहा है यार इतने दिनों बाद। तो भाई ब्रेकिंग भी भाई मज़ेदार है भाई स्कूटी में तो ये कम से कम इतना गैप पे चलना पड़ता है, ब्रेक मारो भाई रुकती ही नहीं है। मतलब अगर हम किसी के गैप पे चल रहे हैं, इतना भी गैप पे चल रहा हो ना, अगर इसने ब्रेक मार दिया तो इतनी स्पीड, तो 70 चल रही है, 40-50 की स्पीड में भी नहीं रुकेगी वो स्कूटी, घुस जाएगी आगे। फ़िलहाल इसकी ब्रेकिंग ज़बरदस्त है। भाई लीन का सोचा था, जगह ही नहीं दी इन्होंने तो। पर ये लीन बेकार है गाइस यहाँ पे, पता है क्यों? यहाँ पे ये छोटे छोटे डब्बे देख रहे हो रात के लिए, इस पर अगर लीन कर रहे हो टायर आगे तो यूँ ही निकल जाएगी गाड़ी। बहुत रिस्की मामला है ये, देख रहे हो पीले पीले गड्ढे, दिक्कत देता है बहुत। और आज हवा भी बहुत तेज़ है। कितना मज़ा आ रहा है भाई, साउंड काफ़ी दिन बाद सुन रहा हूँ मैं, काफ़ी दिन जिसे कहते हैं। भाई मैं खाली रोड सोच के आया था भाई, आज इधर तो कोई रोड पे होगा नहीं कि खाली होगा, इनकी आँख एकदम ही घुमा देंगे इधर उधर। और यहाँ देखो मुझे आम दिन से ज़्यादा मुझे ट्रैफिक दिख रहा है। भाई मैं कट नहीं निकाल पाया वहाँ पे, यूँ मुझे लंबा लेना पड़ गया भाई। इसकी हैंडलिंग को थोड़ा समझना पड़ेगा। स्कूटी थी, छोटे छोटे टायर यूँ निकल जाती थी, इसका लंबा कट पड़ रहा है। वो इतना छोटा सा कट था
भाई क्या साउंड है यार, प्यारा लगता है यार साउंड। बंदे पूछते भी हैं कि कौन सा एग्जॉस्ट है, क्या लगवा रखा। भाई मज़ा आ रहा है जो बात है, लेकिन मैं भगा नहीं पा रहा, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, पता नहीं क्यों। आ गई गाइस, टनल आ गई। अब आएगा प्यारा साउंड और हमें मिलेगी थोड़ी ठंडक। माय गॉड, 2 स्टार वाला। ये क्या उड़ाता हुआ जा रहा है। ओ भाई क्या साउंड आ रहा है टनल में। क्या मज़ा आ रहा। भाई अलग ही साउंड आ रहे थे अंदर नीचे, ज़बरदस्त जिसे कहते हैं। यहाँ से थोड़ा एरिया ख़तरनाक हो जाता है इंडिया गेट के पास से। यहाँ ट्रैफिक वाले बहुत खड़े हुए होते हैं। पता नहीं मेरी साउंड आ भी नहीं आ रही, पता नहीं, मैंने चेक भी नहीं किया, पता नहीं आ रही है नहीं आ रही। यहाँ खींच सकते हैं इसे। तो गाइस मेरा व्लॉग बताओ कैसा है। मेरा तो काम जो था मैं आ गया वहाँ पे। अब मुझे सिर्फ अंदर एम्बेसी जाना है, तो मैं सोच रहा हूँ व्लॉग यहीं एंड कर दूँ। आते हुए थोड़ी फ्रंट वीडियो वगैरह शूट कर लूँगा रील्स के लिए। तो गाइस आप मेरे को इंस्टा पे भी फॉलो करो। तुम्हारा भाई अब से अपडेट रहेगा पूरा का पूरा। तो व्लॉग बताओ, साउंड बताओ कैसे लग रहे हैं। साउंड वगैरह बताओ कैसे लग रहे हैं, अच्छे लग रहे होंगे। आई होप सभी को अच्छा लग रहा होगा व्लॉग, साउंड भी अच्छे लग रहे होंगे। बाकी आप कमेंट करके बताओ मैं और कैसी कैसी वीडियो बनाऊँ आपके लिए। बाकी देखते हैं अभी क्या फ़िलहाल रहता है। मैं वैसे तो अपडेट रहूँगा, तो देखी जाएगी।
तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय, टेक केयर गाइस।